तुम रासलीला देखने के लिए जाते, हमें भी रासलीला देखनी है। तो माता पार्वती बोली कि वहाँ नारी के अलावा कोई नर नहीं जाता है। तो भगवान भोलेनाथ ने नारी का रूप धारण किया। वो जाते हैं और रासलीला में पहुंच जाते हैं। वहाँ भगवान कन्हैया भोलेनाथ को पहचान जाते हैं। तो क्या कहते हैं, ए कहाँ डार आई नारे नांग कारी या कहाँ डार आई। भगवान कन्हैया कांडारो तेरे सूले कमान डाले कांडारो तेरे सूले कमान डाले भगवान कन्हैया श्याम रहा से तो मैं देखने आ गई श्याम रहा से तो मैं देखने आ गई पेड़ ओढ़ फरिया कहाँ
चंद सखी। भगवान भोलेनाथ जो नारी का रूप धारण करते उनका नाम था चंद सखी। चंद सखी और